मोनू रोज देर से उठता था। एक दिन उसने ऑनलाइन ऑर्डर किया सपनों वाला अलार्म क्लॉक। रात को उसने टाइम सेट किया और सो गया। सुबह अलार्म बजा, लेकिन आवाज आई, उठो मोनू, नहीं तो तुम्हारा सपना मैं डिलीट कर दूंगा। मोनू ने आंखें खोली। सामने वही अलार्म खड़ा था। उसके हाथ में ड्रीम डिलीट बटन था। मोनू बोला, भाई 5 मिनट और। अलार्म बोला, नहीं, 5 मिनट में तेरी ड्रीम गर्ल किसी और को मिलने वाली है। मोनू तुरंत उठ बैठा। नहीं, मैं उठ गया। अलार्म हंसा, शाबाश, और वापस घड़ी में चला गया। उस दिन के बाद मोनू कभी लेट नहीं हुआ, क्योंकि उसके सपनों की कीमत नींद से ज्यादा थी।